कुछ अजीब सा, कुछ करीब सा, ये पहाड़ है मेरे नसीब का, जहां कोई कश्मकश नहीं, कोई हलचल नहीं, सिर्फ ठहराव और सुकून। ऐसा कि मानो थम गया हो सब, ये पानी, ये हवा, सब बस बाहें खोल और कर महसूस। ये जिंदगी जो तेरी ओर खुद ब खुद अपना सर झुकाए, बस यही गुजारिश कर रही है कि आ